तो दोस्तों रिव्यू का ट्रेंड यूट्यूब में बहुत अरसों चले आ रहा है, चाहे वो मोबाइल का रिव्यू हो, चाहे वो स्मार्ट वॉचेस का रिव्यू हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। पर आजकल लोग जो शिफ्ट हो चुके हैं एक और रिव्यू की तरफ, जिसमें सबसे ज़्यादा कम मेहनत लगती है, और वो रिव्यू है रील्स का। तो आज हम भी करने वाले हैं कुछ शानदार रील्स के रिव्यू। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ दामाद जी, आफत आ गए। भाई मुझे बताइए, ये कौन सा तरीका है अपने दामाद का स्वागत करना? आप लोगों ने एक शायरी तो सुना होगा, खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है। तो आज आपने ये भी देख लिया होगा कि चूते को देख के चूते रंग बदलता है। फायदा दामाद जी, हमने गाड़ी दहेज में दी है आपको, चला के क्यों नहीं लाए? भाई चाचा चिंता तो इस भाई को है भाई दहेज वसूलने की। धन्यवाद।